हेलो फ्रेंड्स, आज हम सीखेंगे अगर आपका भी लैपटॉप में कीबोर्ड रॉन्ग काम कर रहा है तो आज वही हम सीखने वाले हैं। तो इसमें देख सकते हैं आप, मैंने शिफ्ट प्लस @ जो बटन काम नहीं कर रहा है, देखिए उसकी जगह पे कुछ और आ रहा है। ठीक है, तो उसको हम सही करेंगे आज। और इधर भी देखिए शिफ्ट प्लस दबा रहा हूँ तो देखिए का अलग ही कुछ आ रहा है। ठीक है, और यहाँ पे @ जो है यहाँ पे है, जबकि यहाँ पे नहीं होना चाहिए। तो आज मैं बताऊंगा। तो सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग में। सेटिंग में जाने के बाद आपको जाना है कंट्रोल पैनल में। कंट्रोल पैनल के बाद आपको जाना है लैंग्वेज एंड रीजन में। उसके बाद लैंग्वेज सिलेक्ट करना है। लैंग्वेज सिलेक्ट करेंगे तो आपका खुल जाएगा। आप देख सकते हैं इधर यूनाइटेड स्टेट यूनाइटेड किंगडम का आपका जो लैंग्वेज लगा हुआ है, तो उसे हम चेंज करेंगे। ठीक है, और अंदर जाएंगे तो आपको दिखेगा। फिर यहाँ से ऐड एन इनपुट मेथड सेलेक्ट करना है। फिर अंदर जाएंगे। फिर देखिए खुल गया। इधर से आप प्रीव्यू करके आप कीबोर्ड का लेआउट भी चेक कर सकते हैं। यहाँ से आपको इंग्लिश इंडिया सेलेक्ट करना है। और उसको सेव कर देना है। और जो ऊपर देखिए यहाँ पे 2 आ गया है। ठीक है, तो इसमें यूनाइटेड किंगडम का आपको उड़ा देना है और इंडिया इंग्लिश रहने देना है। ठीक है, और उसको सेव कर देना है। हो गया। अभी आपका कीबोर्ड सही हो गया। अभी इस डायरेक्ट बाहर जाना है। अभी आपको दिखाता हूँ, देखिए। ये देखिए फ्रेंड्स, अभी आपका कीबोर्ड सही काम करेगा। देखिए @ अपनी जगह पे अभी काम कर रहा है और हैच भी देखिए अपनी जगह पे अभी आ गया है। ठीक है, इसी तरह की और वीडियोस पाने के लिए मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब एंड शेयर करना ना भूलिए। धन्यवाद।